ये दूसरा बता, वो अलग था, ये अलग है। बाहर क्यूटी मेरी क्यूटी। भाई ये तो इतना लंबा ऊँट का गांड तो खड़े खड़े चूम लेता होगा। हो सकता है भाई तू तो बहुत लंबा है, ऊँट का गांड तो खड़े खड़े चूम लेता होगा। क्या आप ट्राई करना चाहते हैं क्या? अरे मारेगा नहीं। मेंबर